रीवा चक्रवाती तूफान के चलते देश के कई हिस्सों में झमाझम बारिश हुई और जहां मौसम ने एक बार फिर करवट बदलते हुए मध्य प्रदेश के कई जिलों में 12 घंटे से बारिश होने के कारण ठंड ने अपना कहर बरपाया है और लोगों ने ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा भी लिया है। लोगों की माने तो इस बरसात से किसानों के जीवन में खुशहाली आई है। कई किसानों ने अपने खेतों पर गेहूं, चना, मसूर की बोनी कर चुके थे। इस बरसात से खेतों में हरियाली छा गई और जिन किसानों के खेत पानी ना मिलने के कारण बंजार पड़े हुए थे, उन किसानों के लिए ये पानी उनका भाग्य विधाता बन गया है। अब वह शीघ्र अपने खेतों में जुताई कर गेहूं एवं अन्य फसल की बुआई कर सकेंगे। ये तो ऊपर वाले का करिश्मा है, वह किसी अन्नदाता को भूखे नहीं सोने देता। संवाददाता रमेश तिवारी की रिपोर्ट।